हे यूट्यूब और कैसे हो आप सारे। मैं विक्की सिंह, एक सर्टिफाइड डाइटिशियन, और आज की अपनी वीडियो का टॉपिक है कि दुनिया का बेस्ट फूड जो टेस्टोस्टेरोन लेवल को छठ से बढ़ा सकता है। द बेस्ट फूड इन द वर्ल्ड टू बूस्ट अप द टेस्टोस्टेरोन लेवल। व्हाट इज टेस्टोस्टेरोन? टेस्टोस्टेरोन इज मेल सेक्स हार्मोन जो कि रिस्पॉन्सिबल है मेल सेक्स कैरेक्टर्स के लिए, जैसे कि मुस्टैच, बियर्ड, भारी आवाज़, मस्कुलैरिटी और हाइट इंक्रीज, स्टेमिना और अपने ये स्किन हेल्थ, माइंड हेल्थ, कॉन्शियसनेस, अपना फोकस, स्ट्रेंथ, ये सब देता है और बाकी और भी बहुत फ़ायदे हैं। टेस्टोस्टेरोन की कमी हो जाती है लोगों के अंदर तो उनको स्ट्रेंथ की कमी महसूस होने लगती है, पावर कम लगता है, तो वो सप्लीमेंटेशन लेना चालू कर देते हैं। एक डाइटिशियन होने के नाते बिल्कुल अच्छा सजेशन आपको दूं तो टेस्टोस्टेरोन लेवल को इंक्रीज़ करने के लिए कभी सप्लीमेंटेशन मत लो। तुरंत तो उसका अच्छा असर होगा, लेकिन इन फ्यूचर बिल्कुल ख़राब हो जाएंगे आपके टेस्टोस्टेरोन बनाने वाली ग्लैंड्स, और एंड में बिल्कुल भी काम नहीं करेंगे। या तो आज इस बात को समझ जाओ, बहुत गंदा ट्रुथ है ये, कि आज तो आप बाहर सप्लीमेंटेशन से अपने टेस्टोस्टेरोन लेवल को बढ़ा लेंगे, बढ़ भी जाएगा, लेकिन लॉन्ग टाइम के लिए एक ऐसा टाइम आएगा कि वो सप्लीमेंटेशन आपको मदद करना बंद कर देगा। मैं आपको एक एक्सपेरिमेंटेशन के बारे में बताता हूँ। आपने अपने घर के अंदर कॉकरोचेस देखे हैं? कॉकरोचेस डायनासोर्स के टाइम से आज तक सर्वाइव कर रहे हैं। वो क्यों नहीं मरे? क्योंकि उनको मारने के हम नए नए साधन लेकर आते रहते हैं, और धीरे धीरे वो उस साधन से शुरू में मरते हैं, लेकिन धीरे धीरे जब उनके नई बच्चे आते हैं, नई जनरेशन आती है, तो वो उस चीज़ से मरना बंद कर देती है, क्योंकि वो इवॉल्व हो जाते हैं। यही हमारे बॉडी का माइंडसेट है। जब हमारी बॉडी को पता चल जाता है, देखो, जब हमारी बॉडी को ये पता चल जाएगा ना कि हम टेस्टोस्टेरोन बूस्ट करने के लिए बाहर से हेल्प ले रहे हैं, तो वो अंदर टेस्टोस्टेरोन लेवल को वैसे ही बनाना बंद कर देगी, क्योंकि उसे लगेगा कि क्यों एनर्जी वेस्ट करनी बाहर से। यह टेस्टोस्टेरोन नहीं है, बहुत सारी चीज़ों के लिए डिपेंड करता है कि हम कई चीज़ों के लिए अपनी बॉडी को डिपेंड कर देते हैं किसी चीज़ पे, और सोचते हैं कि इसके बिना तो हम वो कर ही नहीं सकते, तो वो ऐसा ही होने भी लगता है। तो लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ख़राब है। आप सप्लीमेंटेशन ना लें। शिलाजीत और टेस्टोस्टेरोन की जो इधर उधर की टैबलेट्स दवाइयाँ आती हैं मत लें। एक डाइटिशियन हूँ, सारी दवाइयाँ जानता हूँ, पर फिर भी आपको सजेस्ट नहीं करूँगा। मैं आपको समझाता हूँ कि कोलेस्ट्रॉल से बनता है टेस्टोस्टेरोन, जो हमारा जो हार्मोन है वो कोलेस्ट्रॉल से बनता है। अगर हमें पता चल जाए कि गुड कोलेस्ट्रॉल सोर्स क्या है, तो सीधी सी बात है, वही हमारे लिए टेस्टोस्टेरोन बूस्टर हो जाएगा। जिस चीज़ से टेस्टोस्टेरोन बनता है, अगर उस चीज़ की हम शरीर में कमी ही ना होने दें, तो वो क्यों कम होगा? ठीक। कोलेस्ट्रॉल के बहुत सारे साधन हैं, लेकिन ज़्यादातर कोलेस्ट्रॉल के जो साधन हैं, वो जो सोर्स हैं, वो बैड कोलेस्ट्रॉल देते हैं, और बैड कोलेस्ट्रॉल हमारी बॉडी के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो ऐसा कौन सा फूड है, ऐसा कौन सा चमत्कारी खाना है जो हमें गुड कोलेस्ट्रॉल दे, जो हमारे टेस्टोस्टेरोन लेवल को बढ़ा देगा? तो हाँ जी, वो है अंडा। एग को मैं सुपर फूड भी कहता हूँ। क्यों? उस एग का जो सेंटर कोर है, उसके अंदर जो कोलेस्ट्रॉल है, वो कोलेस्ट्रॉल गुड कोलेस्ट्रॉल है, और वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। मैं एक मिथ के बारे में आज ख़त्म करना चाहूँगा। उस मिथ को प्लीज़ अपने दिमाग से निकाल देना उसे आज, अगर मेरी सलाह मानते हो, अगर एक्सपर्ट की सलाह मानना चाहते हो तो। एग वाइट से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट एग का कोर है, जो उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल मिलता है, वो गुड कोलेस्ट्रॉल है, और वो आपको चाहिए। आपकी बॉडी के सेल्स के ज़्यादातर फंक्शन गुड कोलेस्ट्रॉल से ही चलते हैं। अगर वो कोलेस्ट्रॉल आपको नहीं मिलेगा बाय डाइट, तो आपकी बॉडी फंक्शन नहीं करेगी ठीक से। आपकी बॉडी को फंक्शन करने के लिए चाहिए गुड कोलेस्ट्रॉल भाई, और गुड कोलेस्ट्रॉल चाहिए टेस्टोस्टेरोन बनाने के लिए। तो प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, अगर 4 अंडे खाते हो तो 1 अंडा होल एग ज़रूर खाओ, और दिन में 2 होल एग ज़रूर खाओ। उससे आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ेगा, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन उससे फैट लेवल नहीं बनेगा। और एक रिसर्च नहीं है, हज़ारों रिसर्च हो चुकी हैं, क्योंकि अंडा बहुत पुराना फूड सोर्स है। बहुत सारी रिसर्च हैं, गूगल पे जाओ और अलग अलग दुनिया की अच्छी वेल नोन यूनिवर्सिटीज़ की रिसर्चेस के अंदर आपको दिख जाएगा कि अंडे से बढ़ने वाला कोलेस्ट्रॉल आपके लिए बैड नहीं है, और वो थोड़ी देर में ही लो हो जाता है। आपके लॉन्ग टर्म बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल्स को नहीं बढ़ाता, हार्ट हेल्थ के लिए ख़राब नहीं है। आपने कभी सुना है अंडा खा के आपको हार्ट अटैक हो गया? कोई भी एक सिंगल केस इस पूरी दुनिया में
नहीं है। अंडा खाने से मोटे हो गए आप? नहीं होगा भाई, मोटापा खाते रहो अंडे 24 घंटे, ठीक है, नहीं होता। तो मैं आपको एक बात बताऊं कि गुड कोलेस्ट्रॉल के लिए अंडा खाओ। टेस्टोस्टेरोन लेवल बूस्ट करने का उससे बढ़िया खाना, उससे बढ़िया फूड सोर्स कोई है ही नहीं। सॉरी मेरे वेजिटेरियन जो सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए सॉरी, मैं कोशिश करूंगा कि कोई ऐसा सोर्स भी आपके लिए लेके आऊँ जो कि अवेलेबल है, पर वो इतना इफेक्टिव नहीं होगा जितना अंडा है, पर मैं फिर भी लाने की कोशिश करूँगा क्योंकि वेजिटेरियन लोग भी बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। अब एग के अंदर बहुत सारे मल्टीविटामिन्स हैं, आपको पता है एक अंडा आपको 6 ग्राम प्रोटीन के लगभग देता है, लेकिन एग वाइट की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ आपको एग वाइट से 3.5 ग्राम ही प्रोटीन मिल पाता है, बाकी 2 से 2.5 ग्राम प्रोटीन उस एग कोर के अंदर है, ठीक है। तो एक होल एग ज़रूर होना चाहिए आपकी डाइट के अंदर। गुड कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ेगा, टेस्टोस्टेरोन लेवल कम होगा ही नहीं, ठीक। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मेरे को आपको सजेशन देना था, अब उसको मानना या ना मानना आपके ऊपर है, और मैं आपको एक अच्छी सलाह देना चाहता हूँ, हमेशा ही देता रहूँगा। स्टडीज़ ने प्रूव किया हुआ है, बाकी स्टडीज़ आप पढ़ सकते हैं गूगल पर जाके, ठीक है। सप्लीमेंटेशन से बचें, अपनी हेल्थ को बचाएं। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। इस वीडियो को लेके, मुझे लेके, डाइट से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है ना आपके पास, या कोई फ्यूचर में वीडियो चाहते हैं आप, नीचे कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। आई विल ट्राई माई बेस्ट टू कॉन्टैक्ट यू और टू रिप्लाई योर क्वेरी। और जो लोग सब्सक्राइब कर चुके हैं चैनल को, उनको बहुत बहुत धन्यवाद, और वो लोग जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सोच क्या रहे हो भाई, क्या सोच रहे हो? नीचे सब्सक्राइब बटन पे जाओ, हिट करो, सब्सक्राइब करो, नई वीडियो आएगी आपको सबसे पहले पता चलेगी। इंस्पिरेशन मिलती है यार, आप वीडियो को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे चैनल को, इंस्पिरेशन मिलेगी मुझे नई वीडियोस लेके आने के लिए आपके लिए। आपने अपना कीमती समय मेरी वीडियो को दिया, होप सो आपको ये वीडियो हेल्प करे। स्टे हेल्दी, स्टे फिट। थैंक्स फॉर वॉचिंग।